हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांनो आज आपण इयत्ता मधील धडा स्टीफन हॉकिंग या शास्त्रज्ञाबद्दल शिकणार आहोत हा धडा मी दोन भागात शिकवला आहे चला तर सुरू करूया भाग पहिला ही आहे लेखकाची इन्फॉर्मेशन माहिती डॉक्टर किशोर पवार आणि नलिनी पवार यांनी हा धडा लिहिला आहे या धड्यामध्ये आपल्याला स्टीफन हॉकिंग ह्या प्रसिद्ध शास्त्रज्ञाचा जीवन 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 प्रवास दाखवला आहे प्रवासामध्ये त्यांना अतिशय कठीण संकटांना सामना करावा लागला आणि सतत करायला लागला सो सेल्फ कॉन्फिडन्स हाऊ ही ओवरकम द चॅलेंज ही सारी चीजे या इस पैसेज में बताई गई है ओके okay? चलो लेट्स स्टार्ट ये हिंदी ट्रांसलेशन है ऑथर्स जो है डॉक्टर किशोर पवार और नलिनी पवार इनके लिए ही गोष्ट है आप शारीरिक अपंगत्वावर मात करो वैज्ञानिक क्षेत्र स्वत स्वतंत्र ठसा उमटवना दिव्यांग शास्त्र दिव्यांग मीन्स डिफरेंटली एबल्ड ओके okay? डिफरेंटली एबल साइंटिस्ट दिव्यांग शास्त्र थोड़ा सा अलग था ओके सो दिस इज अ स्टोरी अबाउट डिफरेंटली एबल साइंटिस्ट हु ओवरकम फिजिकल डिसेबिलिटीज एंड मेड अ रिमार्केबल मार्क इन द फील्ड ऑफ साइंस शारीरिक अपंगत्वावर मात कर ओवरकम फिजिकल डिसेबिलिटीज स्वतः स्वतंत्र ठसा उमटवना

रेडिओतून आवाज कसा येतो टिक टिकटिक आवाज का करते त्याबद्दल त्यांना कुतूहल वाटत असे स्टीफन हॉकिंग वॉज क्युरियस अबाउट हाऊ साउंड कम्स फ्रॉम द रेडिओ वाय द क्लॉक मेक्स त्यामागील कारण शोधण्याचा ते प्रयत्न करत असत ही युज टू ट्राय टू फाईंड आउट द रिझन्स बिहाइंड दिस थिंग्स गणित आणि भौतिकशास्त्र हे विषय त्यांना मनापासून आवडत

उनको मैथ्स और फिजिक्स में तो इंटरेस्ट था तो उन्होंने सोचा कि हम साइंस में साइंटिस्ट बनूंगा सो विद द ड्रीम ऑफ बिकमिंग अ साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग जॉइंट यूनिवर्सिटी कॉलेज एट ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी केम्ब्रिज लेटर ही रिसीव्ड रिसीव्ड स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप, ओके, टू फॉर हिज पीएचडी स्टडीज़। व त्याच विद्यापीठात त्यांचे संशोधन सुरू झाले आणि ही बिगॅन हिज रिसर्च रिसर्च डेअर आणि अचानक विलक्षण अशा दुःखद अनुभवाला त्यांना सामोरे जावे लागले अँड सडनली अचानक सडनली विलक्षण मीन्स अनयुजुअल ऑर समथिंग डिफरंट ओके सो ही बिगॅन हि रिसर्च डेअर बट सडनली हॅड टू फेस व्हेरी अनयुज टूजिक एक्सपिरियन्स ओके okay? अब ये विलक्षण है ना ये दुखद है इसलिए मैंने अनयूजल ट्रेजिक बोला अगर सुखद होता तो रिबाब के बल अनफर्गेटफुल ऐसे आता था सो विलक्षण में समथिंग डिफरेंट समथिंग अनयूजुअल हिंदी ट्रांसलेशन अपने बोटा की लेस बनता बोटा की हालचल व्यवस्थित हो लक्षा आए सो वाइल टाइम हिज शू लेसेस स्टीफन हॉकिंग नोटिस दैट हिज फिंगर्स वे आर नॉट मूविंग प्रॉपरली छोटी सी चीज है हम कभी इतना ध्यान नहीं देते बिकॉज हम कर लेते हैं ने? पर जेन जब प्रॉब्लम आना शुरू होती है तब हमें समझता है अरे ये तो चीज मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ दादाजी सुट्टी घरी असताना त्यांना होणारा हा त्रास त्यांच्या वडिलांच्याही लक्षात आला सो ड्यूरिंग क्रिसमस हॉलिडेज ऍट होम हिज फादर ऑब्झर्व हिज डिफिकल्ट डिफिकल्टीज ही वॉज फेसिंग अनेक शारीरिक तपासण्यानंतर

हलू हलू मीन्स ग्रेजुअली कंट्रोल ओवर मसल्स रिड्यूसेस लीडिंग टू इनेबिलिटी टू वॉक एंड टॉक सर्वे वेदना वेदनादायक मजे श्वासोच्वास उपयुक्त स्नायु हो स्नायु ही दुर्बल होता एंड द मोस्ट पेनफुल पार्ट इज व्हेन द मसल्स यूज फॉर ब्रीदिंग आल्सो बिकम्स वीक सो ब्रीथ कर रहे हैं तो हम जिंदा है अगर वो चीज काम नहीं कर रही है सो कितना बड़ा ये प्रॉब्लम आ गया था स्टीफन हॉकिंग के पास अरे और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी है जैसे ब्रेन से कोई भी मसल के पास जो संदेश जाता है उस तो संदेश में जो, जो क्या बोलते हैं कंट्रोल होता है वो कंट्रोल ही अब वीक होने लगा था आपोले मरण पाहिले मया डोळा अशा स्थितीत प्रारंभिकच्या काळात विलक्षण निराशा वैचनी अस्वस्थता हॉकिंग यानी अनुभवले आपोले मरण पाहिले मया डोळा आपोले मींस अपने अपना खुद का मरण मींस डेथ मृत्यू पाहिले देखा मया मींस मी डोळा मींस मेरे आंखों से ही मैंने खुद का मृत्यू देखा है इस टाइप की गंभीर परिस्थिति हो गई थी इस टाइप का डिफिकल्ट सिचुएशन हो गया था कि मैं खुद देख रहा हूं कि मैं किस तरह से मरने वाला हूं इन सच डिफिकल्ट सिचुएशन स्टीफन हॉकिंग इनिशियली फेल्ड प्रारंभिचा का मीन्स इनिशियली ग्रेट डिस्पेयर निराशा बैचैनी रेसलेसनेस एंड अस्वस्थता मीन्स अनईजीनेस उन्होंने ऑब्वियसली इतना बड़ा डिसीज होने के बाद सब लोग ही डिस्पेर uh, में uh, जाएंगे अपने वाटाला दुखने का हा विचार अस्वस्थ करून गेला व्हाई दिस इलनेस हैपन टू मी दिस थॉट ट्रबल हिम डीपली हम हमेशा हमारे पास छोटा मोटा कुछ हो जाता है तो हम बोलते हैं मेरे साथ ही भगवान ऐसे क्यों कर रहा है तो वैसे ही स्टीफन हॉकिंग भी सोचना शुरू कर दिया था <coughs> मूळ स्वभावात असलेला समंजसपणा विचारीपणा यामुळे निराशाजनक मनस्थितीतून ते हळूहळू बाहेर आले हा क्वालिटीज ऑफ थॉटफुल नेचर समंजसपणा मिन्स अंडरस्टँडिंग क्वालिटी ऑफ अंडरस्टँडिंग विचारीपणा मिन्स थॉटफुल नेचर यामुळे या, या निराशाजनक मनस्थितीतून नेगेटिव स्टेट ऑफ माइंड निराशाजनक मनस्थिति में नेगेटिव स्टेट ऑफ माइंड से वो धीरे-धीरे बाहर आ गए तो उनके नेचर के वजह से इट हेल्प हिम स्लोली ओवरकम दिस नेगेटिव स्टेट ऑफ माइंड तो हमने ऐसे पार्ट वन कंप्लीट किया है अब हम नेक्स्ट पार्ट टू करेंगे हमने ये ऑब्जर्व किया है कि बहुत सारे लोग वीडियोस देख रहे हैं पर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं लाइक नहीं कर रहे हैं सो so, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए तो चलो हम अभी नेक्स्ट सेशन में शुरू करेंगे तब तक बोलिए हरा हरा महादेव